नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज दोस्तों जो है एसएससी ने स्कोर कार्ड अपना डाल दिया है, जो 2018 का सीएचएसएल का एग्ज़ाम हुआ था। ठीक है जी। तो उसका जो है हमारा यहाँ पे उन्होंने डाल दिया है स्कोर कार्ड। उसे चेक करने के लिए आप ssc.nic.in पे जाएंगे। ठीक है जी। यहाँ पे एक सेकेंड, यहाँ पे आप यूज़र नेम और ठीक है और पासवर्ड यहाँ पे डालेंगे। यूज़र नेम आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा यहाँ पे ये। ठीक है जी। U4XTX। ठीक है जी। लॉगिन करेंगे यहाँ पे, फिर आप रिज़ल्ट और मार्क्स जाएंगे। यहाँ पे आप डाल देना। ठीक है कि आपको यहाँ पे आएगा ऑप्शन रिजल्ट मार्क्स पे जाके कि आपको किस चीज़ का रिजल्ट मार्क्स देखना है। तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन कंबाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2018। यहाँ पे सबमिट का बटन दबा देंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपके ओवरऑल कितने नंबर हैं, प्री में कितने हैं, मेंस में कितने हैं, और जो आपने टाइपिंग की थी उसमें आपकी एरर कितनी आई है। ठीक है जी। यहाँ पे आपको सब कुछ पता चल जाएगा। आपका पूरा स्कोर कार्ड उन्होंने आज डाल दिया है 15 तारीख को। तो आप जाके चेक कर लीजिएगा। बस यही आपको सूचना देनी थी, एक महत्वपूर्ण। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मैं आगे भी आपको ऐसी ही सूचना देता रहूँगा, जैसे ही कोई डीबी की डेट आएगी हमारे, ठीक है जी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की, तो उसकी भी मैं सूचना आपको जल्दी से जल्दी प्रोवाइड करा दूंगा। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ठीक है जी। चलिए, धन्यवाद।